दोस्तों ये लड़की जंगल में टहल रही होती है, तभी इसके मुंह पे जंगली मेंढक चिपक जाता है। जंगली मेंढक इसके मुंह पे चिपक जाने से इस लड़की का मुंह कुछ इस तरह से हो जाता है। डॉक्टर किस तरह से इसका ट्रीटमेंट करेंगे, आइए 3D एनिमेशन की मदद से देखते पहले हैं। आप अपनी फैमिली से सच्चा प्यार करते हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और मम्मी को दिल से प्यार करने वाले को कमेंट में दिल टाइप कर देना। पहले होठ पे जमे हुए सूखी हुई चमड़ी को चिमटी की मदद से उतार लेते हैं, फिर उसके बाद फुलसियों को भी पिन छुपा छुपा के सारी पस को बाहर निकाल लेते हैं। फिर कॉटन से साफ करके अच्छी तरह से दवाई लगा देते हैं। कुछ दिनों बाद लड़के का होठ बिल्कुल ठीक हो जाता है।